हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूं कि यामाहा FZ वर्जन में यामाहा का कोई भी गाड़ी में आपका गुट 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 करके आपका आवाज़ आएगा तो कैसे ठीक करें। दोस्तों, क्लच साइड से आपका बहुत ज़्यादा आवाज़ आता है। देख सकते हैं दोस्तों, इसमें प्ले कितना है। देख सकते हैं दोस्तों, इसमें प्ले कितना ज़्यादा दे रहा है, जिसके वजह से बहुत खट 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 जैसा पंपी सेट जैसा मतलब कि आवाज़ करता होगा। तो दोस्तों, इसको ऊपर से कैसे सही करें, तो दोस्तों आज को आपको क्लच कवर खोल लेना है। उसके बाद से आपको इसमें एक ओरिंग रहता है दोस्तों, जो कि अभी मैं दिखाता हूँ वीडियो में। आपका ओरिंग किस टाइप का रहेगा, कहाँ लगेगा, दोस्तों बने रहिएगा वीडियो के साथ अंत तक। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे कितना प्ले है, बिल्कुल प्ले नहीं रहना चाहिए। देख सकते हैं दोस्तों, हमारे पास ओरिंग यहाँ पे है, जो कि इस ओरिंग को नया लगाऊंगा, अभी फिट करूंगा। दोस्तों कहाँ होगा फिटिंग है, कैसे होगा, दोस्तों बने रहिएगा वीडियो के साथ अंत तक। खुद मतलब कि अपना खुद से मतलब कि बना सकते हैं गाड़ी। अगर यामाहा का कोई भी वर्जन आपका आ रहा है तो इसमें आप ज़्यादा करके FZ हो या फिर कोई कोई गाड़ी हो तो इसमें आप बना सकते हैं। दोस्तों देख सकते हैं यहाँ आपको एक ओरिंग लगा देना है, जो कि स्क्रू के मदद से आपको इसको लगा देना है। ओरिंग बहुत ही प्यार से लगेगा, कोई भी पेचकस के मदद से आपको लगा देना है इसको। तो देख सकते हैं दोस्तों, मैं ओरिंग को लगा करके उसके बाद से आपको पूरा बताता हूं। दोस्तों कोई भी अगर गाड़ी में प्रॉब्लम आता है तो आप हमें कमेंट कीजिए, मैं आपका कमेंट का रिप्लाई ज़रूर दूंगा और मैं आपको फुल सपोर्ट करूँगा। दोस्तों देख सकते हैं ये बैठ चुका है, लेकिन फिर भी इसको अच्छे से चारों बगल से बैठा लेते हैं ताकि आगे चल के प्रॉब्लम हो। देख सकते हैं दोस्तों, बिल्कुल भी प्ले नहीं है, जो कि बहुत ही परफेक्ट आपका आवाज़ रहेगा। इसके वजह से आपका बहुत ज़्यादा मतलब कि ये आवाज़ करता है। ओरिंग खाली कट जाता है ना, उसके वजह से बहुत ज़्यादा मतलब कि आवाज़ करता है आपका गाड़ी। वैसे लगता है नया गाड़ी में मतलब कट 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 करके आवाज़ आएगा तो आपको चलाने का दिल नहीं करेगा दोस्तों। तो इसको सही करने के पास आपको मैकेनिक के पास, कोई भी मैकेनिक के पास जा कर के इसको सही करा सकते हैं। दोस्तों देख सकते हैं बिल्कुल भी प्ले नहीं है, इसमें बिल्कुल प्ले रहना ही नहीं चाहिए दोस्तों। अगर इसमें प्ले रहेगा, कोई भी कंपनी का गाड़ी हो, TVS हो या फिर होंडा हो, कोई भी कंपनी का, लेकिन ओरिंग नहीं रहता है उसमें, उसमें बूस्ट टाइप में रहता है दोस्तों। तो इसमें ओरिंग है, आपको ओरिंग लगा दीजिएगा, हो जाएगा दोस्तों। बाकी सब में मतलब कि प्ले रहता है, थोड़ा माइनर रह सकता है दोस्तों, लेकिन ज़्यादा नहीं। तो देख सकते हैं इसमें बिल्कुल भी प्ले नहीं है दोस्तों, इतना ही आपको चाहिए, बिल्कुल प्ले नहीं है। आपका आवाज़ अब एकदम साउंड परफेक्ट, आपका 100% परफेक्ट साउंड देगा दोस्तों। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कीजिए ताकि ये जानकारी सबके पास पहुँचे। दोस्तों देख सकते हैं ये ओरिंग कैसे कितना बुरे तरह से कट गया है। तो आशा करता हूँ दोस्तों आप ज़रूर मतलब कि सपोर्ट कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।